हेलो हाय नमस्कार दिस इज टीडी पुणी आउ थे आपन को स्वागत करछि नुआ वीडियो को। तो आपण माने कंफ्यूज अछंती महिंद्रा थर को नेकी। महिंद्रा थर इट इमोशन प्रतिटी भारतीय क्षेत्र में गोटे इमोशन से गाड़ी एमिति तैयारी हेची बैक साइड फ्रंट एवरीथिंग इज फैंटास्टिक। जेतेबेले जिमनी मारुति सुजुकी रो लॉन्च हैला जस्ट रेयर व्हील ड्राइव लॉन्च है तो ऑब्वियसली जिमनी स्टैंड अलग तार वेरिएंट भी अलग विभिन्न जिनस अलग अच्छे किंतु महिंद्रा थर सामना रे जिमनी केबे भी तिष्टि रही पारिबनी कारण महिंद्रा थर रोड प्रेजेंस इज फैबुलस। आउ गोटे प्रोब्लेम है 9.99 lakhs जोटा कि डीजल वेरिएंट तार लॉन्च करछि जोटा कि आपण 13 lakhs दे देले आपण सब जिंस मिल जिवो ऑन रोड। तो सही प्राइस भितरे आपण क्रेटा सेल्टोस भी पाइबे। पुणी आउ थे आपण मन रे कंफ्यूजन तयारी होछि एथि पई जे क्रेटा सेल्टोस दिटे को आपण प्राइमरी व्हीकल भाबे यूज कर परिबे किंतु थर टाक प्राइमरी व्हीकल भाव यूज कर पारे गोटे स्टाटस मेंटेन करी हबो सब आड़ को जाई हबो बट हाईवे रे बम्पी फेल हबो बम्स पड़ा फील हबो जोटा कि आपण राइडिंग क्वालिटी रे प्रभाव करियो। तेणु प्राइमरी व्हीकल भाव यूज कर परिबनी कम जर्नी अच्छी ए टू बी 80-100 किलोमीटर भितर मैक्सिमम ताठू अधिका गले आपण को कंफर्टेबल फील हेबनी बुझिपारे। तो आपण क्रेटा सेल्टोस भी आपण एई प्राइस रे पाउचंती किंतु सोडा सो कॉल्ड एसयूवी नॉट लाइक एसयूवी थर और स्कॉर्पियो। तेणु थर ऑफरोडिंग कैपेबिलिटी जो भलिया सेटा केबे भी क्रेटा सेल्टोस नुहे हुए तो रेयर व्हील ड्राइव रे कमी जाई पारे तथापि एते भी कमी नथियो जोटा कि आपण क्रेटा सेल्टोस रे सेही भलिया क्वालिटी कर पारे। तो क्रेटा सेल्टोस रे आपन को कंफर्टेबल बसिया पई भलो लुक भी भलो अच्छी सब ठीक अच्छी किंतु थर प्रेजेंस रोड प्रेजेंस आउ क्रेटा सेल्टोस रोड प्रेजेंस भितर बहुत आकाश पातल फरक। किंतु थर रे आपन सीनियर सिटीजन थिले बसिबा कष्ट पछ को जीवा पई कष्ट 5 डोर आसीबार अच्छी निश्चित भाव में आसो किंतु ये 3 डोर रे प्रोब्लेम या पछ को जीवाई कष्ट होची तापरे आपण जतबे लॉन्ग रूट रे जाउचंती सेते भी प्रोब्लेम होची बंसी फेली होची। तो सी होची ऑफरोडिंग कार। तेणु ऑफरोडिंग कार को आमे प्राइमरी व्हीकल हिसाब रे यूज करि परिबा बट कम रूट पई नॉट बड़ हाईवे रे रन करिया पे न। तो हैला कथा टॉर्क भी कमी नहीं 300 न्यूटन मीटर ट्रक जोटा कि आपण प्रीवियसली यूज है जोटा कि आपण एक्सयूवी 300 रे प्रूफ होइछि एकदम पंची इंजिन मस्त। तेणु करी जदि आपण थर किणुचंती किसी असुविधा नहीं किणिबे किंतु आपण एया भाबिए माइंड रे जे मु क्रेटा सेल्टोस भलिया कि आपणकर नॉर्मल गाड़ी भलिया मु यूज करी नहीं। तो यूज कले चलिबो बाकी लॉन्ग रूट रे आपण सेती कंफर्टेबल पाइबेनी। आ रहिला एकदम पाखापाखि से आसीबो क्रेटा सेल्टोस पाखापाखि ग्रैंड विटारा एवरीथिंग प्राइस सेम आसीबो। तेणु जो पावर इंजिन रे थोड़े टिके दमदार अछि तो टिके ट्यूनिंग भी कराई छी मस्त अछि। यदि आपण आनिया पे चाहउचंती रेयर व्हील ड्राइव 4x4 आनिया चाहते टिके दाम भी अधिक 18-19 लाख नहले आपण पाइबेनी। तापरे ब्लैक मार्केटिंग भी बहुत होची तो ब्लैक मार्केटिंग जदि होची आपण माने ताटू टिके दूरे रहंतु ए भली बहुत जगह रे होची जोड़ा जणा पडुची। तो महिंद्रा भी आ प्रति किछि ध्यान देवा दरकार जोटा कि ब्लैक मार्केट केमती रोका जाय परिबो गोटे कस्टमर केते शीघ्र ता गाड़ी को पाई परिबो। तेणु महिंद्रा थर
स्कॉर्पियो एन एक्सयूवी 700 बहुत वेटिंग पीरियड रोची तो कस्टमर को भी या प्रॉब्लम होची से वेटिंग करूची बहुत दिन तो महिंद्रा वाला तुम टिके देख कहीं केते दिन वेटिंग दौच किसी मैन्युफैक्चरिंग रे प्रॉब्लम को सॉल्व कर जोटे कस्टमर शीघ्र पाइबो नले से गाड़ी पे एते दिन वेट करियो कोन गाड़ी भलो होई पारे सब ठीक अछि बाकी व्हाई वेटिंग मोर एंड मोर टाइम्स तो वेटिंग करबा बहुत कष्ट ओके धन्यवाद तेणु आपण मान मध्य जब पुणी कन्फ्यूज अच्छी आपण मैंने कमेंट मध्य दे पारे आमको मेसेज करंतु फॉलो करंतु शेयर करंतु वीडियो को जदि भी आहरी बहुत डाउट अच्छे आपण मैंने कांटेक्ट भी कर पारे सो धन्यवाद थैंक यू लव यू बाय बाय।